मैं तुम्हें फिर से दिखाऊंगा सोशल मीडिया के कुछ डार्क मीम। लड़कियां बहुत अच्छी आर्टिस्ट होती है, ये तो बस सुना ही था मगर आज देख भी लिया। पूल बना भाई तभी तो सोचूं कि हमारे यहाँ लड़के सिंगल क्यों घूम रहे हैं। अगर तुम्हें ये लास्ट वाली मीम समझ आ गई तब तो तुम नर्क की भट्टी में ही भूंगे जाओगे। एक थोड़ा दर्द होगा लेकिन उसके बाद बहुत मजा आएगा। अच्छा रुक तो सही, धीरे से डाल रहा हूँ तो महसूस कर और सिर्फ मजे ले। आराम से खाइयो, आराम से। कुछ फील हो रहा है? आ रहा है ना मजा? अगर समझ गए तो कमेंट में बताओ जरा।